नमस्कार दोस्तों, वैदिक एस्ट्रोलॉजी चैनल में आपका स्वागत है। और मैं सारे जो व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, उन सबका तहे दिल से आभारी हूँ। और मैं मेरे पास वर्ड्स नहीं है एक्सप्लेन करने के लिए कि मैं उनका कैसे शुक्रिया कर सकूं, बिकॉज मैंने ये चैनल स्टार्ट की थी 3 नवंबर 2017 को स्टार्ट की थी। तो उस टाइम पे मुझे ये नहीं था कि इन अ शॉर्ट टाइम मुझे इतने लोग जुड़ जाएंगे ये चैनल के साथ और इतना अप्रिसिएशन मिलेगा। तो आई एम थैंकफुल टू ऑल माय व्यूअर्स, सब्सक्राइबर, ऑल माय वेल विशर्स कि आप लोग ने मुझे इतना एनकरेज किया। जहाँ जहाँ भी मेरी गलतियां थी मुझे बताया, क्योंकि मैं कुछ चीज़ें स्क्रिप्टेड नहीं होती है मेरे पास। ना तो मैं कोई राइटर हूँ, ना तो कोई आर्टिस्ट हूँ कि पहले से वो स्क्रिप्ट करके देन वीडियो, ना तो मेरा कोई ऐसा एक्सपीरियंस है कि मैं फील्ड से जुड़ूं या फिर एडवर्ड या ऐसे लाइमलाइट में मीडिया से। तो कहीं कहीं आप मेरे अर्लियर वीडियो में देखोगे तो उसमें आपको थोड़ा सा आपको लगेगा। तो ये मेरे जो व्यूअर्स हैं और जिन्होंने मुझे वेल विशर्स ने इनपुट्स दिए, तो उस बेस पे मैंने इम्प्रूव करते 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 यहाँ तक मैं पहुँचा हूँ। बट यस, कंटेंट तो वही रहेगा कि जो मेरे पास ज्ञान है वही मैं आपको दे पाऊंगा। मैं थोड़ा सा आपका उसके लिए प्रोसेस और उसमें कितना इजी वे में मैं आपको ट्रांसफॉर्म कर सकूं वो मैं कर सकता हूँ। बट माय नॉलेज इज एस्ट्रोलॉजी और वैदिक साइंस, तो यही मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप अपने इनपुट्स और कमेंट्स देते रहिए ताकि ये चैनल और आगे बढ़ सके और ज़्यादा व्यूअर्स कनेक्ट हो पाए। और जब मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था तो एक थ्रेट भी था कि ये चैनल चल पाएगा नहीं चल पाएगा, बिकॉज आफ्टर सर्टेन देर इज अ रिव्यू विद यूट्यूब पीपल। तो 3 महीने के बाद रिव्यू होता है। अगर आपका एक रीजनेबल अमाउंट ऑफ व्यूअर्स नहीं है तो देन चैनल को डिसकंटिन्यू कर सकते हैं। अगर कोई व्यूअर्स नहीं है, कोई सब्सक्राइबर नहीं है, या तो आपका कंटेंट्स जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं है या ऐसे कुछ भी है। बट टच वुड आज तक कोई भी डिसलाइक्स नहीं है। 2 डिसलाइक्स हैं और मैंने अभी तक 80 वीडियोस डाले हैं, उसमें से 2 डिसलाइक्स हैं। और वो डिसलाइक्स ऐसे हैं जैसे अभी 12 बज के 1 मिनट पे मैंने वीडियो डाला हो और 12 बज के 1 मिनट पे ही डिसलाइक हो गया, मतलब द पर्सन हैज नॉट इवन सीन। तो ये मैं समझ सकता हूँ कि विदाउट सीइंग अगर डिसलाइक आ जाता है, 1 सेकंड में भी डिसलाइक आ जाता है, तो इट्स अ पर्सनल कोई उनको बायर्स होंगे या तो कुछ उनका प्रॉब्लम होगा, आई डोंट नो। बट यस, ऐसा कोई कमेंट्स नहीं है या ऐसे कोई नहीं है कि जहाँ पे मैंने जो वीडियो पब्लिश किया है उस पे किसी ने ये बोल दिया है कि नहीं ये तो गलत है, आपने ऐसा कर दिया, वैसा हो गया, वैसे। तो ये अच्छी बात है। टिल डेट थिंग्स आर गोइंग वेल। और मेरा एम ये था ही नहीं कि मुझे इसमें से आई डोंट वांट एनीथिंग फ्रॉम एनीबॉडी, ठीक है। बट मेरा यही है कि मेरे गुरु ने जो मुझे दिया वो मैं आपको दे रहा हूँ। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि मैं कोई ऐसे प्रखर पंडित नहीं हूँ कि मुझे सारी बातें ज्ञान होगी। मेरे में भी त्रुटियां हो सकती है, क्योंकि मैं भी मनुष्य हूँ। तो निर्गुण तो हो नहीं सकता हूँ, मेरे भी गुण अवगुण दोनों मिक्स है। तो मेरे में भी अवगुण होंगे, मेरे में भी त्रुटियां होगी, तो आप मुझे हेल्प करेंगे तो मैं वो सुधार लूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सामान्य जनमानस के लिए ये चैनल है, ये कोई मल्टी बिलियनर उनके लिए चैनल नहीं है, क्योंकि उनको तो भगवान ने वैसे ही सब कुछ दिया हुआ है। तो मैं क्या उनको ज्ञान दूंगा, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच। बहुत सारे व्यूअर्स का ये अभी आज का जो वीडियो कोड डन द सनी उसके बारे में। तो एक व्यूअर्स का मैं एक क्वेश्चन था वो मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि उन्होंने पूछा था कि मुझे ये, हाँ, सेकंड 7th हाउस में शनि है, वहां पे गुरु की दृष्टि है, तो मुझे बीबी कैसे मिलेगी। तो जब तक आप पूरी कुंडली नहीं देखते हो तो वो पता नहीं चल सकता है। दूसरा, मैंने आपको एक वीडियो में जो है मैरिज पे एक वीडियो बनाया था, उस पे आप देख सकते हो मैरिज प्रेडिक्शन
कि फॉर मैन इज वीनस एंड फॉर गर्ल इज जुपिटर। तो आप अपनी कुंडली में देख लीजिए, अगर वो फर्स्ट हाउस में है तो लड़की खुद सामने से चल के आपके पास आएगी। अगर वीनस फर्स्ट हाउस में है तो सामने से ही लड़की आपको प्रपोज करेगी। और वो अलग अलग भावों में कहाँ पे हैं, जैसे कोई 9th हाउस में है तो गैदरिंग में आप मिलोगे, 7th हाउस में है तो बिजनेस है, पार्टनरशिप है, या वैसे कई ऐसे प्रोफेशनल वहाँ पे आप उनके साथ मिल सकते हो। एंड फॉर स्किन कलर टोन एंड वो सब तो नवांस देखना पड़ता है। ऐसे नहीं बता सकता हूँ कि आपकी जो लाइफ पार्टनर मिलेंगे उनका स्किन टोन कलर क्या होगा। तो हालांकि ऐसे क्वेश्चन थोड़े से मुझे भी डाइवर्ट हो जाता हूँ मैं, बट फिर भी आपको बता रहा हूँ कि स्किन कलर टोन चेक करने के लिए नॉवांस चेक करना पड़ता है। तो पूरी कुंडली होने के बाद ही वो पता कर पाऊंगा मैं। ठीक है, तो ये व्यूअर्स का जो था वो मैंने आपको क्लियर कर दिया। सेकेंडली कोड एंड सनी के लिए आज मैं बात करने जा रहा हूँ। तो दो एग्जांपल मैं आपको दूंगा सनी देव के लिए। ठीक है, तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो फर्स्ट इज कि सामान्य जो जातक हैं, ठीक है, हमारे और आपके जैसे लोग, मेरे और आपके जैसे लोग जो हैं, ठीक है, उनको लाइफ में एक बार तो शनि की दशा आनी चाहिए, महादशा, तभी वो जाके बंदा कुछ सीख पाएगा। अदरवाइज शनि नहीं आएगा तो, शनि देव नहीं आएंगे तो आप कुछ सीख नहीं पाओगे। तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स वो है कि शनि देव आपके जब भी ट्रांजिट में होते हैं तो शनि का क्लियर मीनिंग है दुख, इट्स रिलेटेड टू दुख। उनका डिक्शनरी अगर निकालोगे, जैसे एक नींबू है, उसको निचोड़ोगे तो जो रस निकलेगा वो खट्टा ही होगा, तो नींबू को खट्टा ही बोलते हैं। सेम लाइक शनि इज इक्वल टू दुख। तो वो दुख का कारण क्यों है, तो उसका रीजन ये है कि जो 9 ग्रह हैं उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट हाउस है, ठीक है, इट्स अबाउट मेजरिंग द फेट, नेम एंड आपका प्रोफेशन। ठीक है, तो किसको कितना देना है वो डिसाइड करते हैं शनिदेव। बाकी सारे ग्रह हैं वो नोट डाउन कर लेते हैं कि इसने ये किया, इसने वो किया, इसने वो किया। जब कुछ देने की बात आती है देन इट विल गो टू अकाउंट डिपार्टमेंट। तो ये कर्म डिपार्टमेंट है, जिसे हम अभी मॉनेटरी लैंग्वेज में अकाउंट डिपार्टमेंट, वहां से सब क्लियर होता है। वैसे यहाँ से सब हमारे सारे बेनिफिट्स हैं यहाँ से क्लियर होते हैं। तो आपके कर्म ठीक नहीं है तो आपको डोंट एक्सपेक्ट कि आपको अच्छा मिलेगा। ठीक है, जैसे मैंने पहले वीडियो में आपको बता दिया था कि आप किसी का मर्डर करके आ जाओगे एंड देन शनि चालीसा पढ़ते रहोगे तो शनि देव आपको बचाएंगे नहीं, वो और जल्दी पकड़वा देंगे। आप कहीं छुप के बैठे हो और शनि चालीसा कर रहे हो तो पुलिस वहीं आ जाएगी। तो यू कांट एस्केप फर्स्ट। दूसरा क्या है कि जैसे मैंने अभी बताया कि शनि की महादशा आपको लाइफ में आनी चाहिए, आनी चाहिए, आनी चाहिए, आनी चाहिए। अगर शनि की महादशा नहीं आती है तो यू हैवंट लिव योर लाइफ जर्नी, ऐसा बोल सकते हैं। क्योंकि जो भी ऑब्स्टेकल हो आएंगे वो आपकी लाइफ को नर्चर करेंगे, आपके अच्छे के लिए है। ठीक है, तो शनि के लिए डरना नहीं चाहिए, बट शनि को ये लेना चाहिए कि द प्लेनेट इज, वो शनि देव जो है वो आपके अंदर डिसिप्लिन लाएंगे, हार्ड वर्किंग लाएंगे, आपको खड़ा करके काम करवाएंगे आपके पास से। तो ये आपका डेवलपमेंट है, ये बाकी कोई ग्रह डेवलप नहीं करता, शनि देव आपको डेवलप करते हैं। तो ये कंफर्ट जोन से बाहर आने लाते हैं और आपके अंदर जो स्किल है वो निखारते हैं। तो दिस इज ऑल अबाउट शनि देव। अभी माइथोलॉजिकली बात करें तो शनि देव जो है उनका एक मंत्र है, नीलांजन समाभासम रमिपुत्रम यमागजम छाया मातम संबुधम तम नमामि शनिश्चरम। मतलब नीलांजन समाभासम, जिनका वर्ण कलर नीला जैसा, समाभासम, भाषम मतलब दिख रहा है। ठीक है, नीलांजन समाभासम रवि पुत्रम, जो सूरज के पुत्र हैं, यमा अग्रजम मतलब यम के अग्र हैं, अग्र ब्रदर्स जो हैं, एल्डर ब्रदर्स हैं यमा के। एंड छाया मातम, जिनकी माँ का नाम छाया है, और छाया मातम संबुधम, संबुधम मतलब
वो देवताओं जो सबके लॉर्ड हैं, भगवान शिव शंभु, ही इज अ मेंटर ऑफ शनिदेव। मेंटर आज मतलब 9 ग्रह हैं उनके, किसी के भी सब लोग प्रे करते हैं, बट मेंटर मीन्स इज अ टीचर। लॉर्ड शिवा इज अ गुरु ऑफ शनिदेव। तो जिनके गुरु साक्षात शंभु शिव है, ठीक है, तम नमामि शनिश्चरम, उनको हम प्रणाम करते हैं। ये पूरा मंत्र ऐसे हैं। अब शनिदेव एकमात्र देव हैं जिन्होंने ब्रह्मा विष्णु और महेश तीनों तीनों की आराधना करी, तीनों को प्रसन्न किया। और ये एकमात्र ग्रह हैं जिनका सूरज देव कभी वेद नहीं करते हैं। वेद मीन्स कि जब आप एक यू आर सेम ऑन 180 डिग्री, आमने सामने, इट्स अ 180 डिग्री, तो बीच में अगर आप कुछ रख देते हो देन वो वेद होता है। जैसे आपको मेरी उंगली नहीं दिखाई दे रही है, जैसे ये हट जाएगा, अभी आप मेरी उंगली देख सकते हो, हाथ देख सकते हो, ये वेद आ गया। तो शनि एक, सूर्य एक ऐसे हैं और जो शनि के लिए कभी वेद नहीं होता है, वो स्ट्रेट डायरेक्ट हिट करते हैं 180 पे, ठीक है। कोई से भी दृष्टि से बात करें वो डायरेक्ट 180 पे हिट कर दें तो उसका इफेक्ट बहुत ज्यादा आता है। एंड दूसरा, ही यूज टू स्ट्रीमलाइन योर एंटायर लाइफ जर्नी, और जितना आपने गलत किया है वो सब आपको मिल जाएगा। जितना आपका यू आर एलिजिबल टू गेट वो भी आपको दे देंगे, कोई कुछ बाकी नहीं रखेगा। जो भी आपका है बैलेंस निकल रहा है वो भी आपको मिल जाएगा, गलत है बुरा है अच्छा है जो भी है वो क्लियर कर देंगे आपको, और आपके अंदर स्किल डेवलप करेंगे। अभी मैंने बोला था को दंड शनि, तो इट्स, आप देखोगे कि अभी नेक्स्ट 20 दिन मतलब 15 जनवरी के बीच बीच में देयर विल बी ए मैसिव मैसिव प्रेशर ऑन प्रोफेशन। जो लोग जॉब कर रहे हैं कोई भी फील्ड में है, आईटी है, देन मैन्युफैक्चरिंग, बैंकिंग, कोई भी फील्ड पकड़ लो। अभी जो जिसने जो जो बुरे कर्म किए हैं, ये एक आपको अभी जैसे बुध वक्री है तो देयर इज आपको एक चांस दिया है टू डू अ रीवर्क, ठीक है। आप जहां जहां भी आपने गलती की है उसको सुधार लो। सो सनी देव ऑलवेज गिव यू हिंट, दिस इज ओनली वन प्लेनेट विच गिव्स यू हिंट। अगर आपको पैरों में दर्द है, जो आपके घुटने हैं उसके नीचे अगर आपको सडनली पेन होना शुरू हो जाता है तो समझ लीजिए कि देयर इज इंडिकेशन फ्रॉम शनि देव कि मैं आ रहा हूँ, ठीक है। तो ये ओनली प्लेनेट है जो आपको सारा हिंट दे देते हैं। तो हियर बुध वक्री है तो देर इज अ गैप गिवन यू, ठीक है। आपको एक ब्रैकेट दिया हुआ है कि बुध बुध वक्री होते हैं तो वी हैव टू डू रीवर्क। जैसे आपने कोई प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो तो उसको रीवर्क कर सकते हैं, कोई भी रिलेशन को भी रीवर्क कर सकते हैं, कुछ भी चीजों को जहाँ पे री आ जाता है आगे रीवर्क करना है। तो ये आपको एक गैप दिया है, आपने कर्म को रीवर्क कर लीजिए। आपने कहीं पे किसी को हर्ट किया है, किसी का बहुत ही बुरा किया है, तो आप उसको जाके माफी मांग लो, अगर वो ठीक कर सकते हो तो कर लो। ये एक ब्रैकेट है आपको। अदरवाइज 15 जैन के बाद ये ब्रैकेट हट जाएगा। जब नॉर्मल जैसे अभी 2 दिन बाद बुध क्लियर हो जाएंगे तो ये ब्रैकेट रहेगा आपको 15 जैन तक। बट जैसे ये ब्रैकेट हट जाएगा 15 जैन में एकदम से धुरी पे आ जाएंगे। एंड सनी देव के लिए यही बोलूंगा, जैसे माइकल शूमाकर हैं, ठीक है, उनको आप बैलगाड़ी दोगे तो ही विल नॉट परफॉर्म, बिकॉज वो बैलगाड़ी की एक स्पीड होती है 10 किलोमीटर, ठीक है। तो कितना भी उनके अंदर स्किल सेट है फास्ट भगाने का, लेकिन वो बैलगाड़ी को नहीं भगा सकते। बट यस, अभी वही माइकल शुमाकर के पास अगर फरारी आ जाती है देन तो फिर उसके आजू बाजू कोई रह नहीं सकता, क्योंकि स्किल विद स्पीड ऐड हो जाती है। तो यहाँ पे भी यही है, ही इज मूविंग इन अर्थ साइन, ठीक है। तो इफेक्ट ऑन अर्थ, वी आर अर्थली प्लैनेट्स, हम लोग अर्थ जातक हैं, अर्थ पे रहने वाले। एंड ही इज वेरी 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 गुड ऑन अर्थ, ठीक है। जैसे 5 तत्व हैं, जल, अग्नि, वायु, आकाश, वैसे पृथ्वी तत्व में अग्निदेव वो उनका खुद की होम पिच है। मतलब समझ जाओ आप कि होम पिच में अगर फास्ट बॉलर आएगा, ठीक है, और उसको सब कुछ जो फील्ड है वो भी उसके हिसाब से, बॉल भी उसके हिसाब से, सब कुछ, एंड देन ही हैज टू बॉल, तो एक भी बॉल आपको दिखेगा ही नहीं, वैसा हो जाएगा। तो मैं डरा नहीं रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि सनी देव
वैसे ही एक दुख है, ठीक है। ऊपर से उनको फेवरेबल क्लाइमेट मिल रहा है। जैसे सचिन तेंदुलकर को फ्लैट पिच पे आप ऑफ स्विंग करोगे तो वो छक्का होगा, हुक डालोगे तो भी छक्का मारेगा, क्योंकि वो फेवरेट उसका स्ट्रोक है। तो वैसे इनका भी यही है कि अर्थ साइन पे अगर वो आएंगे, ठीक है, तो फिर तो आपको हाथ ही जोड़ने पड़ेंगे। और मैं एडवांस में आपको बता रहा हूँ कि अगर आपने पास्ट में कहीं पे कुछ भी गलती की है तो सुधार लीजिए। ब्रैकेट है आपके पास, नहीं तो फिर को डन द सनी है। और जो मैंने आपको बोला था, एक स्टोरी मैंने सनी देव के लिए बता दी, अब दूसरी स्टोरी है राम, जो को डन द सनी है सैजिटेरियस, ये राम का धनुष है। राम भगवान जो हैं, एक बार एक कौवे ने सीता माँ की जो पायल थी वो चमक रही थी, तो ही केम एंड वहां पे उसने चोंच मारी। अब जैसे उसकी चोंच उस पायल पे पड़ी तो गिर उनके खरोच आ गई, पैर पे चोट लग गई उनको, तो वहां से खून निकलने लगा। तो राम भगवान को गुस्सा आया, उन्होंने पास में वहां पे एक दर्भ था, ठीक है, वो उठा के कौवे को ऐसे मार दिया। अब कौवा, वो तीर के समान दर्भ आगे जा रहा है और कौवा आगे है, वो दर्भ पीछे है। तो ये स्टोरी है, आपको इसके वाल्मीकि रामायण में आपको ये मिल जाएगा। देन कौवा आगे और दर्भ पीछे, क्योंकि वो अभेद हो जाता है। जब राम भगवान जो कुछ निशाना करते हैं तो अभेद हो जाते हैं, वो अचूक हो जाता है, मिसाइल की तरह जाता है, वो लगता ही है, उसको कोई बचा नहीं सकता है। तो कौवा आगे और वो पीछे जा रहे हैं, तो कौवा भागते भागते सबके पास गया कि मुझे बचा लो, अभी ये हो गया। तो कोई ने, किसी ने शरण नहीं दी। फिर वो घूमते घूमते आ गए नारद जी के पास। तो नारद जी ने बोला कि आप भागो मत, ये तो अभी तुम्हारा कुछ होगा नहीं, तुम वापस भगवान श्री राम के पास जाओ और उनको विनती करो, क्योंकि ये अभी दर्द है लेकिन वो आपको हिट करेगा, रोक नहीं पाओगे इसको। तो देन वो भगवान श्री राम के पास आए और उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट करी कि मुझे ये तो, मैं तो छोटा हूँ, इतना कुछ आएगा तो मैं तो मर ही जाऊंगा, मुझे बचा लो। तो देन वो जो दर्द था, उन्होंने बोला कि तुम अपने आइस, लेफ्ट आइस पे ले लो। तो वो दर्द कौवे के आंख में घुस गया। तो आपने देखा होगा कौवा जो है वो एक ही आंख से देखता है, दो आंख होती है लेकिन एक ही आंख होती है, एक ही आंख से देख पाता है। उसका रीजन ये है, ठीक है। तो आप डिस्कवरी चैनल में भी एनालिसिस कर सकते हो, गूगल भी कर सकते हो। कौ जो क्रो है उसका दो आईज होती है लेकिन एक ही आंख से देख सकते हैं, उसका रीजन ये है। तो वो राम भगवान का तीर है उसके। एंड शनि देव जो है उनका वाहन भी कौवा है। तो अब ये मिक्सचर है, ठीक है, ये पूरा एक प्लेटफॉर्म बना हुआ है, उस पे ये अभी प्रोसेस होने वाला है। तो अगर आप थोड़ा सा भी ये मेरी जो अभी वीडियो देख रहे हो उस पर थोड़ा सा भी आप बिलीव करके संभल जाओगे तो आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए अच्छा रहेगा। नहीं तो मेरे पास तो पूरे दिन 10-12 कुंडली आ जाती है, जिसमें वही हो जाता है कि भाई पोलियो हो गया है, अभी इसका पैर ठीक करना है। तो मैं भी कितना उसमें प्रेशर लगाऊंगा, बट जो रिलीफ होगा वो इतना ज़्यादा नहीं होगा। तो इट्स ऑलवेज बेटर टू हैव प्रिवेंशन देन बिफोर क्योर, ठीक है। तो आप प्रिवेंशन रखें। और जिसने भी प्रोफेशनली, क्योंकि सनी जो है वो प्रोफेशन से, कोई भी प्रोफेशन है, डॉक्टर, लॉयर, इंजीनियर, टीचर, आप जॉब करते हो, कोई भी इंडस्ट्री है, बैंकिंग, फाइनेंस, कहीं भी है, तो सनी इज द ओनली पर्सन हु कैन गिव प्रोफेशन। तो कर्म आपके सुधार लो। आज का मेरा यही आपको स्लोगन रहेगा, न इधर न उधर, ठीक है। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, न इधर न उधर, तो हो जा सुधर, ठीक है। ये मेरा स्लोगन है कि कहीं कोई बाबा के पास मत जाओ, कुछ मत करो, शनि देव को तेल भी मत चढ़ाओ, सुधर जाओ। जहाँ जहाँ आपने गलती करी है वहाँ पे माफी मांग लो। अदरवाइज अभी जनवरी के बाद आप लोग, बहुत सारे लोग ऐसे हो जाएंगे कि उनके अभी जो सिचुएशन है वो और भी वर्स्ट हो जाएगी। जो आपको दिख रहा है, मैं फिर से बोल रहा हूँ 12 राशियों के लिए, जो आपको अभी दिख रहा है वो डाउट सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं, वही है। लेकिन उससे भी वर्स्ट भी आप देख सकते हो अगर आप संभल नहीं जाओगे। तो मेरे सारे व्यूवर्स हैं, मैं थोड़ा सेंसिटिव हूँ इसलिए आपको एडवांस में बता रहा हूँ, संभल जाओ।
कहीं भी कुछ गलती करी है तो माफ़ी मांग लो, सुधार लो उसको, अदरवाइज फिर आप माफ़ी मांगने के लायक नहीं बचोगे। ठीक है, तो ये मेरा था एक छोटा सा, मैं और तो क्या बोल सकता हूँ, लेकिन ये मेरा निवेदन है। थोड़ा सा सेंसिटिव हूँ इसलिए आपको ये बार बार बोल रहा हूँ। बाकी सनी देओल जो करेंगे वो सबको, सबके अच्छे के लिए होता है, कोई बुरे के लिए होता नहीं है। तो थैंक यू अगेन, जो आपने मुझे मेरी चैनल को इतना सराहा और मेरे वीडियोस को आप कॉन्स्टेंटली लाइक करते हो। और भी कुछ अच्छे कमेंट्स है, कोई सब्जेक्ट पे आप वीडियो चाहते हो तो आप प्लीज़ मुझे बता दीजिए, मैं उस पर भी वीडियो बना सकता हूँ। ये एक वास्ट टॉपिक है, मेरे ख्याल से ये पूरा कवर करने में तो कितने वीडियो बनाने पड़ेंगे आई डोंट नो, बट जितना भी एसेंस है वो मैं आपको आपके साथ शेयर करता रहूँगा। तो यहीं मैं आपकी वाणी को विराम करता हूँ। अभी इसके आगे मैं आपको ये बोलूँगा कि अभी नेक्स्ट जो वीडियो आएगी, ठीक है, उसमें और मैं कुछ अभी फ्रॉम जनवरी से मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ, आई विल शेयर विथ यू। सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट, स्टे कनेक्ट, बी विथ मी एंड कीप लाइकिंग। जो आपको है कहीं पे कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हो नीचे। ठीक है, थैंक यू थैंक यू थैंक यू वेरी मच टू ऑल माय व्यूअर्स सब्सक्राइबर, और ऐसे ही आप सपोर्ट देते रहें ताकि ये चैनल और आगे बढ़े। नमस्कार।